अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं दोस्तों। मैं उम्मीद करता हूं कि मेरे तमाम दोस्त खैरियत से हैं। तो दोस्तों मैं आपका दोस्त गिलानी गोट फार्म यूट्यूब चैनल की तरफों तो दोस्तों वास्ते आज जिन्ना प्योर मक्खी चीने बकरा की लाट लैके आए हैं। 8 बकरा की लाट है, जोड़ा जोड़ा करके तो चेक करना, थोड़ा टाइम वेस्ट नहीं करना, थोड़ा जहा टाइम लगना दोस्तों। तो वीडियो लास्ट तक देखनी है। तो उस तो पहले गुजारिश है कि जिन्हें दोस्तों मेरे चैनल गिलानी गोट फार्म में सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लो, नाल घंटी भी दबाओ ताकि इस तरह की हर नवी आने वाली वीडियो तुहाडे तक पहुँचती रहे। तो जनाब जोड़ा जोड़ा करके तुम चेक करना, बहुत ही माशाल्लाह प्यारियां चीज़ां ने, यहो चीज़ां बार बार नहीं आंदियां, बहुत ही माशाल्लाह प्यारियां चीज़ां ने। लास्ट तक वीडियो देखनी है, इंशाल्लाह ताला तुहानू मज़ा उसी जानवर वेखण दा। तुहानू जोड़ा जोड़ा करके तसल्ली नाल जनाब जानवर चेक करावांगे और मुनासिब रेटां दे विच हर एक जोड़े की अलग अलग कीमत दसनी है। जनाब वीडियो स्टार्ट करने हैं, थोड़ा टाइम वेस्ट किते तो बिना जनाब ये जानवर चेक करो, कला कला करके तुम चेक करें, जोड़ा भी तुम चेक करें। और माशाल्लाह चिपटे सिंह दे ब्रीडर क्वालिटी के जनाब बकरे ने प्योर मक्खी चीने, हाइट लाइन थोड़ी अखा के सामने, नकौड़ा फेस भी थोड़ी अखा के सामने, बेहतरीन जनाब क्वालिटी वाले जानवर ने। पीले मक्खी चीने जनाब जिन्होंने आखिर मदरसे का कलर जनाब ये दूसरे नंबर पर आ गया। ये जनाब चेक करो माशाल्लाह, बहुत ही माशाल्लाह प्यारियां चीज़ां ने। इनू आखते ने ब्रीडर क्वालिटी दे दुंब सीधी और माशाल्लाह डबल हड्डी दे विच ने और मोटे पौड़ां दे विच ने। ये जनाब चेक कर सकते हैं, बेहतरीन जनाब नकौड़े फेस दे विच, बंद मत्थे दे विच ने और क्वालिटी वाले जनाब जानवर ने। बैक सिंह बिल्कुल ही जनाब, और मुँह भी तुहानू चेक करें, तसल्ली नाल मुँह चेक करें। ये जनाब मुँह तुहानू चेक करा दे भी है। खीरे बकरे ने पै 9 तो 10 महीने उम्र है, पे 9 तो 10 महीने, तो यदि भी 9 तो 10 महीने उम्र है। ये जनाब छड़ दे खुले छड़ दे। ये जनाब खुले तुम चेक करा रहे हैं और परवाल उरा। ये जनाब जोड़ा चेक करो माशाल्लाह, साफ़ सुथरियाँ चीज़ां ने जनाब। ये चेक करो, जावन। ये जनाब चेक करो माशाल्लाह, बहुत ही माशाल्लाह प्यारियां चीज़ें ने। हाइट लेंथ बेहतरीन और नकौड़ा फेस भी बेहतरीन है जनाब। ये चेक करो। तो जनाब दूसरे नंबर पर जोड़ा आ गया माशाल्लाह, बहुत ही माशाल्लाह प्यारे जानवर ने। सारे दे सारे जनाब मक्खी चीने, प्योर मक्खी चीने ब्रांड दे ने सारे दे सारे। वीडियो में लास्ट तक देखना है ताकि तुहानू तसल्ली नाल जनाब जानवर ही चेक करा देवी और इन्होंने उम्र भी दसी और रेट भी दसी। पहले जोड़े की कीमत तुहानू दसदे जाइए, पहले जोड़े की कीमत नहीं दसी जनाब। 95,000 रुपये का जोड़ा पिया मंगण तो जनाब 1,05,000 10,000 किसी फार्म से खड़े हो तो इस तरह मंगणगे जनाब। 95,000 रुपये का जोड़ा लग सी। ये जनाब आ गया तीसरे नंबर पर, कला कला भी लवना हो तो कला कला भी मिल जाएगा। ये जनाब आ गया तीसरे नंबर पर जनाब, प्योर मक्खी चीना सफ़ेद ताल दा। और जनाब ये आ गया पीला मक्खी चीना माशाल्लाह, बहुत ही माशाल्लाह प्यारी चीज़ है। ये चेक करो, ब्रीडर क्वालिटी का जनाब जानवर है, दुंब सीधी और माशाल्लाह वाइट गदरी अख दे विच, चंगे नकौड़े फेस दे विच। ये जनाब चेक कर सकते हैं माशाल्लाह, जिन्नी भी तारीफ करो उन्नी भी कम है माशाल्लाह। चिपटे सिंगां दे विच बेहतरीन जनाब चीज़ है। और जनाब ये तो अलग अलग कीमत दस देने, अलग अलग भी दस देने और जोड़े की भी दस देने। ये जनाब चीज़ चेक करो माशाल्लाह, बहुत ही प्यारी चीज़ है जनाब। ये चेक कर सकते हैं, इनू आखते हैं जनाब ब्रीडर क्वालिटी के जनाब बच्चे। और मुँह कर जनाब चेक, बहुत ही माशाल्लाह प्यारी चीज़ है। चल छड़ दे पर, छड़ दे छड़ दे। ये जनाब चेक कर, बहुत ही माशाल्लाह प्यारियां चीज़ां ने। ब्रीडर ने पा जनाब, आंडल बकरे ने पा। और ये जनाब छोटा बच्चा जो चेक करा है, यदी उम्र ज़्यादा तो ज़्यादा जनाब 6 महीने जनाब उम्र है पई। और क्वालिटी थोड़ी अखा के सामने बेहतरीन जनाब चीज़ें चला फिरा के चेक करा रहे हैं, इस वास्ते कि जनाब साफ़ सुथरियाँ चीज़ां ने। ये जनाब तो जनाब इस जोड़े की कीमत है 85,000 रुपया फाइनल। कला कला ली तो कले कले का अलग अलग रेट हो सी, वो भी तुम दस देंगे जो रबता करोगे। रबता नंबर स्क्रीन पर चल रहा है जनाब, दूसरे नंबर पर जोड़ा आ गया। तो जनाब ये 5वें नंबर पर आ गया माशाल्लाह जनाब, बहुत ही माशाल्लाह प्यारा कलर है और डबल हड्डी का जनाब जानवर है, मोटे पौड़ां दे विच। दूसरा भी इस सेम कलर दे विच ने, दोवें भाई ने, वो भी तुम चेक करेंगे कट्ठे। और जनाब ये माशाल्लाह चेक करो तुम पहले नंबर पर, ये आ गया 5वें नंबर पर जनाब। ये जानवर चेक करो माशाल्लाह, बहुत ही प्यारी हाइट लेंथ दे विच। और जनाब 8 तो 9 महीने उम्र है, क्वालिटी है। मुँह पर चेक करा, ये जनाब चेक करा, 8 तो 9 महीने उम्र है, कन्फर्म जनाब उम्र है भाई। और जनाब ये दूसरे नंबर पर ये जनाब आ गया। ये जनाब सेम कलर देने पर दोवें भाई ने पा। और जनाब सिंह भी तुसी सिंगा तो भी जजमेंट ला सकते हैं, इको जै माशाल्लाह प्योर मक्खी चीने। 8 तो 9 महीने उम्र है और चंगे हाइट काद दे विच ने जनाब, चंगे डबल हड्डी दे जनाब जानवर ने पा और चंगे वधन वाले जनाब जानवर ने 2022 की कुर्बानी वास्ते। ये माशाल्लाह चेक करो, नकौड़ा फेस भी थोड़ी अखा के सामने चला फिरा के तुम चेक करेंगे और जोड़े की कीमत भी तुम दसने। छड़ दे। ये जनाब चेक करो माशाल्लाह, बहुत ही माशाल्लाह प्यारी चीज़ां ने। चला फिरा के तुम चेक करा रहे हैं, इसके साफ़ सुथरियाँ चीज़ां ने जनाब, कोई नुक्स साहब की साड़ी गारंटी हो सी जनाब। ये चेक आवन दे
ये जनाब चेक, ये जनाब इस जोड़े की भी कीमत फाइनल 85,000 रुपया पे, 85,000 कोई जनाब वाद नहीं। जानवर थोड़ी अखा के सामने बेहतरीन जनाब जानवर ने, 85,000 के लग जाते हैं। तो जनाब लास्ट नंबर से जोड़ी आ गई, ये जनाब चेक करो, ये भी प्योर मक्खी चीनी, एक सफ़ेद मक्खी चीना और जनाब एक पीला मक्खी चीना। ये जनाब ये नहीं वेखना कि जनाब वड्डा छोटा, जनाब वड्डे छोटे दे फर्क होंदा, चीज़ दे फर्क होंदा, तां रेट का फर्क होंदा। ये जनाब दूसरे नंबर वाले जनाब छोटे जरूर सन लेकिन चीज़ां बेहतरीन हैं, उन्होंने भी 85,000 आई। और दूसरे तीसरे नंबर वाले जोड़े का भी 85,000 आई, वो वड्डे हैं फिर भी जनाब 85,000 आई पे, लेकिन चीज़ फर्क आई। लेकिन वधन वाले चंगे ने, वो ब्रीडर क्वालिटी के सन। ये जनाब 2022 की कुर्बानी वाले सन, जानवर पालन वाले। ये भी जनाब पालन वाले ने, ये भी चेक कर सकते हैं, बेहतरीन जनाब नकौड़े फेस दे ने। और जनाब ये जोड़ा जनाब जेड़ा भाई खरीदना चाहे, इन्हों की भी 8-8 9-9 महीने उम्र है, और बेहतरीन जनाब जानवर ने। ये भी वधन वाले ने, 2022 की कुर्बानी वाले। ये जनाब चेक करो, ये चला फिर आके तो तुम चेक करेंगे। और जनाब इन्हें रेट दसने छड़ दे। ये जनाब चेक करो, साफ सुथरियाँ चीज़ा ने, बेहतरीन जनाब नकौड़े फेस भी बेहतरीन ने। राम आंदा हूँ ये भी जनाब 80,000 रुपये का जोड़ा लग सी, जेड़ा दोस्त खरीदना चाहे 80,000 रुपये का जोड़ा। दोस्तों आज की वीडियो इतने तक ही है। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना और दोस्तों में शेयर करना।